one or two of the parents ask me that their child do teeth grinding while sleeping. सोते समय बच्चा दांतों को कड़कड़ाता है. सो ऐसा क्यों होता है, पहले हम ये जानेंगे. पेरेंट्स को ये जानना जरूरी है, उनको कॉज फाइंड आउट करना पहले जरूरी है कि ऐसा बच्चा क्यों कर रहा है. सो मैं आपको कुछ वो बताती हूँ कि क्यों करते हैं ये बच्चे. फर्स्ट होता है कि बच्चों के टीथ का अलाइनमेंट ठीक नहीं है. बच्चों के टीथ का अलाइनमेंट ठीक नहीं है तो यूजुअली बच्चे ये रात में सोते हुए करते हैं. अगर इसके अलावा एक और रीजन होता है, वो है एग्रेशन. बच्चों का बिहेवियर कैसा है. अगर किसी बच्चे का बिहेवियर काफी एग्रेसिव है, सपोज कीजिए कि जब वो पूरे दिन भर में उसको कुछ चीज चाहिए और उसे वो नहीं मिल रही है तो वो काफी गुस्सा शो करता है, या फिर अपने पेरेंट्स को या घर पे भी जब भी उसको कुछ अपनी चीज मनवानी होती है या अपना एग्रेशन शो करना होता है तो वो अपने दांतों को भींचता है. कैसे भींचता है, ऐसे क्लेंच करता है. ऐसे अगर करता है तो इसका मतलब उसके वो नेचर में है. सो वो उसके बिहेवियर की जो चीज है ये उसकी रात को सोते समय भी होती है. सो ये एक रीजन होता है. दूसरा रीजन होता है उनका रिलैक्सेशन. यूजुअली जब बच्चे रिलैक्स नहीं होते हैं रात को सोते समय, जब वो सो रहे हैं तो भी वो टीथ ग्रिंडिंग करते हैं. और रिलैक्सेशन क्यों नहीं हो रहे हैं, इसका एक रीजन होता है स्ट्रेस. अब स्ट्रेस भी आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि वो क्यों हो रहा है. या तो उसको स्कूल की वजह से कुछ, होमवर्क की वजह से कुछ स्ट्रेस है, या घर में किसी एटमॉस्फेयर की वजह से उसको स्ट्रेस है. सो स्ट्रेस, बिहेवियर एंड टीथ अलाइनमेंट, दीज 3 आर द मेजर रीजंस फॉर टीथ ग्रिंडिंग. अब वैसे तो टीथ ग्रिंडिंग काफी कॉमन होती है छोटे बच्चों में, जो एज के साथ कम भी हो जाती है और धीरे धीरे ठीक भी हो जाती है. पर अगर फिर भी आपको लगता है कि वो अभी तक ठीक नहीं हुई है या बहुत ज्यादा कर रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, आप वो सुनिए. अब सबसे पहले तो उसका बिहेवियर को चेंज करने का ट्राई कीजिए. यानी कि अगर वो दिन भर में गुस्सा कर रहा है या कुछ है तो उसको उसी समय अवॉइड करो. उसी समय उसको कुछ इस तरह से उसका एंगर बाहर निकालने के तरीके बताओ कि वो टीथ क्लेंच ना करे. इस तरह से करने की बजाय कुछ और कामों में लगा दो या उसका माइंड डाइवर्ट कर दो. मतलब थिंक ऑफ डिफरेंट थिंग्स कि उसका बिहेवियर सुबह पूरे दिन भर में ही कंट्रोल में रहे. इसके अलावा आप क्या कर सकते हो कि उसको रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस दो बिफोर गोइंग टू स्लीप. ओके, सो टीथ ग्रिंडिंग, टू अवॉइड टीथ ग्रिंडिंग, ट्राई टू चेंज हिज बिहेवियर ड्यूरिंग डे टाइम. अवॉइड एग्रेसिव बिहेवियर जो बच्चा कर रहा है. इसके अलावा आप उसको बिफोर गोइंग टू स्लीप ट्राई टू गिव हिम रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस. फॉर एग्जाम्पल, take a hot towel and apply it on the jaw muscles like here, this side. Also you can ask him to do hot water gargles. गार्गल कराओ तो इससे जो उसके जो माउथ की मसल्स होंगी वो रिलैक्स होंगी. इसके अलावा व्हाट यू कैन डू इज गिव अ गम मसाज. हॉट दैट वार्म ऑयल. टेक अ वार्म ऑयल, यू कैन टेक कोकोनट ऑयल और एनी ऑयल एंड गिव अ गम मसाज टू रिलैक्स हिज जॉ मसल्स. अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन गिव अदर ओरल मोटर एक्सरसाइजेस लाइक उसको रात को सोने से पहले ब्रश करवाओ. अगर आपको लगता है कि नॉर्मल ब्रश की जगह यू कैन टेक वाइब्रेटर ब्रश, उससे आप उसको ब्रश कराओ सो दैट अगर कुछ सेंसरी रिलेटेड भी इशू होगा सो वो भी कवर हो जाएगा. इसके अलावा आप क्या कर सकते हो कि उसको रात को सोने से पहले थोड़ी रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस कराओ. होल बॉडी रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस लाइक आस्क हिम टू डू लिटिल बिट ऑफ जॉगिंग, हॉपिंग, और यू कैन आस्क हिम टू डू योगा, मेडिटेशन, ब्रीदिंग एक्सरसाइज. मेक हिम काम. इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, दैट इज स्लीप हाइजीन. स्लीप हाइजीन होता है कि अच्छे से नींद आए, उसके लिए हम मेथड फॉलो करते हैं, गाइडलाइंस फॉलो करते हैं. लाइक आस्क हिम टू चेंज द क्लोथ्स बिफोर गोइंग टू बेड. बेडशीट साफ होनी चाहिए, क्लीन बेडशीट पे उसको ही मस्ट स्लीप. देन हैव डोंट वॉच टीवी बिफोर गोइंग टू स्लीप.
टीवी मोबाइल बिल्कुल नहीं देखना है सोने से पहले. देन बिफोर गोइंग टू बेड ही कैन जस्ट गो फॉर अ वॉक विथ पेरेंट्स. ऑफ कोर्स अभी लॉकडाउन पे नहीं जाना है बाहर, बट आफ्टर लॉकडाउन यू कैन गो आउट फॉर अ जो इवनिंग वॉक बिफोर गोइंग टू बेड. एंड बच्चे को रिलैक्स करने के लिए यू कैन गिव टेल हिम स्टोरी ऑल्सो. फिर इसके अलावा एक और चीज जो है वो है कि हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वाटर. गिव हिम लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वाटर टू ड्रिंक, क्योंकि डिहाइड्रेशन की वजह से भी यूजली थोड़ा ये बच्चे करते हैं.